ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸਾਬਕਾ ਆਈਜੀ ਕੁਵਰ ਵਿਜੇ ਪ੍ਰਤਾਪ ਨਵੀਂ ਪਾਰੀ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਨਵੀਂ ਪਾਰੀ ਰਾਜਨੀਤੀ ਦੀ ਪਾਰੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਚਲਦੇ ਹੁਣ ਪੋਲਿਟਿਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੈਰ ਅਜਮਾ ਰਹੇ ਨੇ ਤੇ ਪੋਲੀਟੀਸ਼ੀਅਨ ਬਣ ਕੇ ਹੁਣ ਜਨਤਾ 'ਚ ਫਿਰ ਵਿਚਰਦੇ ਨਜ਼ਰ ਆਣਗੇ। ਬੀਤੇ ਕੁਝ ਸਮੇਂ 'ਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਇੱਕ ਵਿਵਾਦ ਸੀ ਜਿਹਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਅਟਕਲਾਂ ਲੱਗ ਰਹੀਆਂ ਸੀ ਕਿ ਆਖਿਰਕਾਰ ਕੁਵਰ ਵਿਜੇ ਪ੍ਰਤਾਪ ਕਿਸ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਹੋਣਗੇ, ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜਨਗੇ। ਪਰ ਅੱਜ ਉਹ ਐਲਾਨ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਉਹ ਹੁਣ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਵੀ ਲੜਨਗੇ ਅਤੇ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਵੀ ਹੋਣਗੇ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕੁੰਵਰ ਵਿਜੇ ਪ੍ਰਤਾਪ ਮੌਜੂਦ ਨੇ। ਕੁੰਵਰ ਸਾਹਿਬ, ਨਵੀਂ ਪਾਰੀ ਦੀ ਵਧਾਈ, ਪਰ ਕਿਸ ਟੀਮ ਦੇ ਨਾਲ ਨਵੀਂ ਪਾਰੀ ਖੇਡੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ? ਨਹੀਂ ਦੇਖੋ, ਜਿਹਨਾਂ ਹਾਲਾਤਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਨੌਕਰੀ ਛੱਡੀ ਹੈ ਤੇ ਨੌਕਰੀ ਛੱਡਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਹੈ, ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਸਮਾਜ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਮੇਰਾ ਆਪਣਾ ਰਿਜਿਗਨੇਸ਼ਨ ਲੈਟਰ ਜੋ ਲਿਖਿਆ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਮੈਨਸ਼ਨ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ ਜੋ 22 ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਨੌਕਰੀ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਜੋ ਕੁਝ ਵੀ ਜੋ ਕਾਬਲੀਅਤ ਜਾਂ ਜੋ ਕੁਝ ਵੀ ਮੈਂ ਅਰਨ ਕੀਤਾ, ਨੌਲੇਜ, ਐਕਸਪਰਟਾਈਜ, ਉਹ ਸਾਰਾ ਸਮਾਜ ਦੀ ਸੇਵਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਗਾਊਂਗਾ ਜੀ। ਅਤੇ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਸਿੱਧੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਕੁਐਸਚਨ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਪੋਲੀਟਿਕਸ ਦੀ, ਅਸੀਂ ਉਸ ਸੰਬੰਧ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਤਲਬ ਕੋਈ ਵਿਚਾਰ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਬਣਾਏ ਨਹੀਂ ਹਾਂ। ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਇਨਕਾਰ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਵੀ ਸਮਾਜ ਸੇਵਾ ਦਾ ਇੱਕ ਤਰੀਕਾ ਹੈ। ਅੱਜ ਵੀ ਅਸੀਂ ਦੇਖੋ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਲੀਗਲ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਦੀ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਲੀਗਲ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ? ਦੇਖੋ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਨਤਾ ਦੇ ਹੱਥ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਵਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਅੱਜ ਜਨਤਾ ਗੁਲਾਮ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ, ਮੈਂ ਸਪਸ਼ਟ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੂੰਗਾ ਕਿ ਇੱਕ ਦਿਨ ਵਾਸਤੇ 1,000, 2,000, 5,000 ਰੁਪਇਆ ਖਰਚਾ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਇੱਕ ਵੋਟਰ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਕੋਈ 5 ਕਿਲੋ ਆਟੇ ਦਾ ਪੈਕਟ ਦੇ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਸੁੱਟ ਦਾ ਇੱਕ ਕੱਪੜਾ ਦੇ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜ਼ਮੀਰ ਖਰੀਦ ਲਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਧਰਮ ਅਤੇ ਈਮਾਨ ਖਰੀਦ ਲਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਅਤੇ 5 ਸਾਲ ਵਾਸਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੁਲਾਮ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਕਲੇਮ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਜੀ ਜਨਤਾ ਦੇ ਨੁਮਾਇੰਦੇ ਹਾਂ, ਜਨਤਾ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਚੁਣ ਕੇ ਭੇਜਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਇਹ ਕੋਈ ਚੁਣ ਕੇ ਨਹੀਂ ਭੇਜਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਜੀ, ਇਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਕਰਪਸ਼ਨ ਕਰਕੇ ਵੋਟ ਹਾਸਿਲ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਵੋਟ ਹਾਸਿਲ ਕਰਕੇ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਜਾਂ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਨੂੰ ਅਪਵਿੱਤਰ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਪਵਿੱਤਰ ਸਦਨ ਨੂੰ ਅਪਵਿੱਤਰ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਹੱਕ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉੱਥੇ ਬੈਠਣ ਦਾ। ਕਿਉਂ? ਕਿਉਂਕਿ ਜੋ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵਧੀਆ ਸਿਸਟਮ ਹੈ, ਸਭ ਤੋਂ ਵਧੀਆ ਸਿਸਟਮ ਪੂਰੇ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀ ਨੂੰ ਮੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀ ਨੂੰ ਬਰਬਾਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜੀ, ਬਰਬਾਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਅਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਇਹ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਅਵੇਅਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਜਾਗਰੂਕ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ ਅਧਿਕਾਰ ਹੈ, ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ 1,000, 2,000, 5,000 ਰੁਪਏ ਦਾ ਸਮਾਨ ਦੇ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡਾ ਪਾਵਰ ਖੋਹ ਲਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਖੋਹ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੁਲਾਮ ਬਣਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਐਕਸਪਲੋਇਟ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਅਤੇ ਇਸ ਵੇਲੇ ਮੇਰੀ ਇਹੀ ਮੁਹਿੰਮ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਇਹ ਵੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਸਮਾਜ ਸੇਵਾ ਹੈ। ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਜੇਕਰ ਜਾਗਰੂਕ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਪਾਵਰ ਵੇਚੋ ਨਹੀਂ, ਆਪਣਾ ਜ਼ਮੀਰ ਵੇਚਣਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਕਿਉਂ? ਕਿਉਂਕਿ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਸੀਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਗੁਲਾਮ ਬਣਾਇਆ ਸੀ, ਤਾਂ ਉਹ ਸਿੱਧੇ ਸਿੱਧੇ ਬਾਹਰ ਦੇ ਸੀਗੇ, ਬਾਹਰ ਦੇ ਸੀਗੇ। ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਪੂਰੀ ਹੋ ਲੈਣ ਦਿਓ, ਮੈਂ ਤਸੱਲੀ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡਾ ਜਵਾਬ ਦੂੰਗਾ। ਅੰਗਰੇਜ਼ ਸੀਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਬਾਹਰੋਂ ਆਏ ਨੇ, ਇਹ ਲੁੱਟ ਖਸੁੱਟ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਤੇ ਜੋ ਸਾਡੇ ਆਪਣੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਨੇ, ਇਹ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਲੁੱਟ ਰਹੇ ਨੇ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋਗੇ ਕਿ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਸਮਾਂ ਬਦਲਾਵ ਦਾ ਹੋਗਾ। ਜਨਤਾ ਹੁਣ ਜਾਗਰੂਕ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲ ਗਿਆ ਕਿ ਲੁੱਟ ਖਸੁੱਟ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਇੱਕ ਦਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੰਨ ਲਓ 1,000, 2,000, 5,000 ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਜਾਂ ਸਮਾਨ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਆਟੇ ਦੀ ਬੋਰੀ ਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪ੍ਰਚਲਨ ਹੈ ਸਾਡੀ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਅਤੇ ਇਹ ਆਟੇ ਦੀ ਬੋਰੀ ਦਾ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀ ਨਹੀਂ ਰਹੇਗਾ। ਇਹ ਜਨਤਾ ਦਾ ਪਾਵਰ ਜਨਤਾ ਦੇ ਕੋਲ ਆਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਪਾਵਰ ਜਨਤਾ ਨੇ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਅਤੇ ਅਸਲ ਮਾਇਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀ ਹੈ ਉਹ ਹੁਣ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀ ਆਏਗੀ। ਅਸੀਂ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਜਨਤਾ ਨੂੰ ਜਾਗਰੂਕ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਜਾਗਰੂਕ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਪਰ ਕਿਸ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਪਾਰੀ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰੋਗੇ? ਕਿਉਂਕਿ ਸਿਆਸਤਦਾਨ ਹੀ ਬਦਲਦੇ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਬਦਲਣ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਸਿਆਸਤਦਾਨਾਂ ਦੇ ਹੁੰਦੀ, ਜਨਤਾ ਦਾ ਕੰਮ ਵੋਟ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ। ਤੁਸੀਂ ਅਗਰ ਹੁਣ ਸਿਆਸਤਦਾਨ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਆ ਰਹੇ ਹੋ ਤਾਂ ਕਿਹੜੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਨਾਲ ਆਓਗੇ ਅਤੇ ਕੀ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਏਜੰਡਾ ਹੋਏਗਾ? ਦੇਖੋ, ਅਸੀਂ ਕਦੋਂ ਆਵਾਂਗੇ, ਕਿਸ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਵਾਂਗੇ, ਕਿਸ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਨਾਲ ਆਵਾਂਗੇ, ਇਹ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਠੀਕ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਵੇਲੇ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਨਿਸ਼ਚਿਤ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ, ਲੇਕਿਨ ਆਉਣਾ ਜ਼ਰੂਰ ਹੈ। ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਇਹੀ ਇੱਕ ਤਰੀਕਾ ਹੈ, ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਰਿਵੋਲੂਸ਼ਨ ਹੀ ਸੋਸਾਇਟੀ ਨੂੰ ਬਦਲ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਸੋਸਾਇਟੀ ਨੂੰ ਇੱਕ ਨਵੀਂ ਦਿਸ਼ਾ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਰਿਵੋਲੂਸ਼ਨ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਹੀ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਕੋਈ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਹੋਰ ਤਰੀਕਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਆਵਾਂਗੇ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਠੋਕ ਕੇ ਦੱਸਾਂਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਤਸੱਲੀ ਦੇ ਨਾਲ ਦੱਸਾਂਗੇ। ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਦੱਸ ਦੇਵਾਂਗੇ ਜੀ।
जल्दबाजी ना करो, ना मैं जल्दबाजी कर रहा हूँ। इस वेल मेरा फोकस है कि जो केस है उस केस की असं तैयारी कर रहे हैं कि किस तरीके दे नाल अपील वगैरह करके उस केस नू ठीक किया जाए। तो मेरा मतलब एक फोकस है कि उस केस नू ठीक किया जाए, क्योंकि केस खराब हो गया है, नवी SIT बन गई है। नवी SIT काम नहीं कर सकती है जी, ठीक है, कर ही नहीं सकती है। जेकर ऑर्डर स्टैंड करता है तो नवी SIT काम कर ही नहीं सकती है। अफसर अफसर सारे चंगे होंगे ने, एक कोशिश भी करेंगे, बहुत कोशिश करेंगे, फिर भी ये काम कर नहीं सकते, ठीक है ना। इस मतलब ऑर्डर दे होंदे हुए इंसाफ मिल नहीं सकता है। तो एक पास मैं ये काम कर रहे हैं, दूजे पास जनता नू लीगल अवेयरनेस का, मैं मतलब जो सोशल वर्क कह सकते हो इस चीज़ में, मैं ये काम कर रहा। सर साढ़े देश से एक ना पिछले लंबे समय तो गल करिए जे थोड़े वक्त के अफसर होंगे, चाहे IPS ने या IAS ने, उन्हों का ट्रैक रिकॉर्ड ठीक है, थोड़े पद्धर से बहुत वधिया। जो राजनीति चाहते हैं तो इन्हें सक्सैसफुल नहीं हो पाए, यह भी एक देश के एक डाटा जे शो कर रहे। आज तक तुसी देखे नहीं होगे कि जो कोई IPS अफसर होवे जां IAS अफसर होवे, 9 साल की नौकरी बकाया होवे, IG दे रैंक होवे, साल बाद ADGP बनना होवे तो उन्हें नौकरी छड्डी होवे। असी राजनीतिकरण वास्ते नहीं आ रहे हैं, वो लोग राजनीतिकरण वास्ते रिटायरमेंट तो बाद आउंदे ने, असी पॉलिटिकल रिवोल्यूशन लेके आवांगे। क्योंकि जिस सिस्टम दे विच रह के मैं देख लिया कि ये सिस्टम कितना ज़्यादा खराब हो गया है, तो नौकरी छड्डी है जी, छड्डी है, 9 साल की नौकरी छड्डी है, बकाया नौकरी 9 साल की, ठीक है कि नहीं। इस सिस्टम नू उस सिस्टम दे विच मेरे वास्ते रह के काम करना, एक एक सेकेंड लगता सी ना कि ये बिल्कुल ही एक गुलामी है, गुलामी है। इस करके उस सिस्टम नू बदलन वास्ते असी आ रहे हैं। असी रिवायती पल जो जिन्हां दी गल तुसी कर रहे हो वो रिवायती पॉलिटिक्स दे विच जाके शामिल हो जाते हैं, इस करके पब्लिक उन्हां नू एक्सैप्ट नहीं करती है। असी ये सोच भी साड़ी नहीं सी उदों कि असी राजनीति दे वल ही जाना है, क्यों, क्योंकि मैं वकालत दा अपना प्रोफेशन अडोप्ट कर लिया सी। लेकिन ये सीगा कि वो जो सिस्टम है ना, वो सिस्टम बहुत खराब सिस्टम है, जिस दे विच तुहानू इंसाफ ही नहीं मिलना है। आम पब्लिक भावे जो मर्जी कर लेवे, इंसाफ उनू मिलना इस सिस्टम दे विच संभव नहीं है। कारण कारण की पर पॉलिटिक्स इक्को ही गल कहंदे, पॉलिटिशियन कहंदे जी बदलाव की जरूरत है, असी बदलाव लैके आए हैं। पंजाब सरकार कांग्रेस सरकार सीधे तौर पर कह रही है कि जिहड़ा अकाली दल का 10 साल का सिस्टम सी उनू ठीक करना आया, पर कुछ अफसर अज भी ने, कुछ अफसर ने अज भी प्रॉम्प्ट करी जा रहे हो, ठीक है जी। मैं किसी पार्टी दे नाल नहीं मिलना चाहुंदा हूँ, लेकिन अज दी तारीख दे विच मैं क्लीयर करना चाहुंदा हूँ कि अकाली दल ते कांग्रेस दे विच डिफरेंशिएट करना बहुत मुश्किल हो गया है। सरकार अकाली दल दी है कि सरकार कांग्रेस दी है, मतलब तुसी डिफरेंशिएट कर ही नहीं सकते हो। फैसला कौन लेंदा है यह पता नहीं चलता है जी, मैं स्पष्ट तुहानू दस रहा हूँ, ठीक है। जनता नू मूर्ख बनाया जाता है, जनता नू एक्सप्लॉइट किया जाता है। जो ऑर्डर आया है ना जी, तुसी देख सकते हो किस तरीके दे नाल पैरवाई हुई। इस तरह लगता सी कि सरकार दे वकील दोषियों वास्ते काम कर रहे हैं, ठीक है कि नहीं। तो तुहानू मतलब एक गुरु ग्रंथ साहिब जी का केस है, उस केस दे विच इस तरीके दे नाल होया तां आम पब्लिक का की होना है पंजाब वर्गे स्टेट दे विच। इस करके तुसी किसे पार्टी दे बारे मैनू ना पूछो, मैं एक लाइन दे विच दस दित्ती, ठीक है, कि अकाली दल ते कांग्रेस दे विच कोई फर्क नहीं है। तो किस दी सरकार है यह भी पता नहीं है अज दी तारीख दे विच। लड़ाई भी चल रही है, देखो वो भी कुर्सी की लड़ाई एक चल रही है, ठीक है, वो इशू की लड़ाई नहीं चल रही है, उस मुद्दे नू एक्सप्लॉइट किया जा रहा है। दिल्ली दे विच जा रहे हैं लोग, उत्थे इंटरव्यू हो रहा है, गलबात की जा रही है। ये तो कुर्सी की लड़ाई है ना जी, कुर्सी उन्हां कोलों खोलो इन्हां दे कोल आ जाए जी। मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहता, सिर्फ कुर्सी की लड़ाई है, मुद्दे नू एक्सप्लॉइट किया जा रहा है, मेरे सेंटीमेंट्स नू एक्सप्लॉइट किया जा रहा है, बरगाड़ी मुद्दे दे मतलब उसके सेंटीमेंट नू एक्सप्लॉइट किया जाता है। तो ये सारा एक्सप्लॉइटेशन है जी, पावर गेन करते पावर का एक तरीका बन गया है ये सारा जी। हर मुद्दा जो है पावर गेन करन का एक तरीका बन गया है, कुर्सी का तरीका। देखो एक चीज ऐसी सुनते आ रहे हैं जी, हर व्यक्ति पंजाब पंजाबी तो पंजाबीयत की गल करता है। जो गल इस तरह की कर लेवे ना, तुसी सोच लो कि वो पंजाब नू भी लुट रहा है, पंजाबियों नू कुट भी रहा है, तो पंजाबीयत का तो मतलब उन्होंने बेड़ा गर्क कर दिता है। जो बंदा पॉलिटिशियन पंजाब पंजाबी ते पंजाबीयत दी गल करता है ना, कोई भी होवे ABCD, हर पॉलिटिशियन यही गल करता है। लेकिन पंजाब नू तुसी सारा छोड़ दो, पिछले 20 साल दा तुसी टेन्योर देख लो, 20 साल दे विच पंजाब जिस हालत दे विच चला गया ना जी, शर्म आउंदी है कि यह पंजाब वो पंजाब नहीं है। एक महाराजा रणजीत सिंह भी होंदे सीगे जिन्हां नू असी हुण भी याद करदे हां,
1802 तो लैके 1839 तक उन्हों का शासन होंदा सी। वो दूसरा पंजाब भी सीगा, ठीक है। मान लो जो पाकिस्तानी पंजाब है वो भी हिस्सा सी, उत्थे मुस्लिम भी रहिंदे सी, हिंदू भी, सिख भी, ये सारे एक प्रेम प्यार दे नाल रहिंदे सी। महाराजा रणजीत सिंह जी ने किसे दे नाल कोई भेदभाव नहीं किया, उत्थे कदों बेअदबी ही नहीं हुई किसी भी धार्मिक ग्रंथ दी, ठीक है। इतने बेअदबी तक हो रही है जी, देखो वो भी एक शासन सीगा, तो ये स्टेट स्पॉन्सर्ड बेअदबी हो रही है। ये बेअदबी सुनो, केवल धार्मिक ग्रंथ तक ना सीमित रखो, उत्थे एक व्यक्ति दी की होंद रह जाती है, ह्यूमनिटी खत्म कर दी जाती है जी, मनुखता दी होंद ही खत्म कर दी जाती है। तो इस करके पॉलिटिक्स लोग क्यों करते हैं, तुसी देख लो इन्हों की प्रॉपर्टी देखो, पॉलिटिक्स दे विच आउन तो पहला इन्हों को किसी का ए बी सी डी किसी भी पार्टी का कोई भी पॉलिटिशियन एक्सैप्शन हो सकते हैं, वो एक्सैप्शन इज ऑलवेज देयर, लेकिन इन्हों की प्रॉपर्टी देखो, विकास के नाते अपना विकास करते हैं। ऑस्ट्रेलिया दे विच पार्किंग होगी, ठीक है, दुबई दे विच होटल होगा, और उधर कनाडा दे विच भी पेट्रोल पंप होगा, कुछ न कुछ इस तरीके दे नाल हुंदा है। इन्होंने सही मायने दे विच ग्लोबलाइजेशन का फायदा उठाया है, ये सारे साडे पॉलिटिशियन। पर सर गल है कि जो कोई भी बंदा ओपोजिशन च हुंदा है तो चंगीआं गल्लां करदा, लेकिन कहिंदे कि जो सियासत की कुर्सी पर बैठते हैं उहदे विच कुछ ऐसा करंट हुंदा कि शायद वह बंदा सब कुछ भुल जाता है, कि क्या कुंवर विजय प्रताप उस गल ते कह। देखो ना जी, असीं सियासत रवायती सियासत की गल ही नहीं कर रहे हैं, मैं सियासत करांगा जी, देख लेना तुसीं, ते हर बच्चा बच्चा सियासत करेगा, तुसी देख लेना, हर बच्चा बच्चा, हर गार्जियन अपने बच्चे नू कहेगा कि हाँ इनू पॉलिटिक्स दे विच तुर देना है जी, ठीक है, तुसी देख लेना, आउन वाला समा तुहानू दस देगा। जो रवायती पॉलिटिक्स है ना जी, सारे नफरत करते हैं आज की तारीख, कोई अपने बच्चे नू पॉलिटिक्स दे वल नहीं भेजना चाहता, क्योंकि जो तुसी राजनीति कह रहे हो ना वो राजनीति बहुत गंदी हो गई है, बर्बाद हो चुकी है। लेकिन आउन नौकरी देखो जी, मेरी गल पूरी हो लें तो आउन वाले समाज दे विच देखो तुसी, हर गार्जियन कहेगा, हर माँ प्यो कहेगा कि नहीं जी बच्चे नू पॉलिटिक्स दे विच तुरना है, क्योंकि असी पॉलिटिकल रिवोल्यूशन ले आवांगे। वो पॉलिटिकल रिवोल्यूशन आएगा, उथे देखो कुर्सी का मतलब होगा एक ट्रस्ट। कबीर साहब कहते ने कि देखो मेरा मुझ में कुछ नहीं, जो कुछ है सो तेरा, तेरा तुझको सौंपते क्या लागे मेरा। तो वो कुर्सी का मतलब यह रहेगा कि तेरा तुझको सौंपते क्या लागे मेरा, पावर तुहाडा है जी, वो पावर तुहानू असी रिटर्न कर रहे हैं। ये तो कुर्सी एक ट्रस्ट है जी, वो कुर्सी वो नहीं है, इस करके एक बदलाव आना है जी, असी बदलाव की गल करें। जो मैं महसूस किया ना जी, जो मैं महसूस किया, जो पीड़ा मैनू हुई, वो चीज़ तुसी देखोगे रिफ्लैक्ट होगा, मेरे काम दे विच रिफ्लैक्ट होगा, मैनू बहुत परेशानी आएगी, आ भी रही है, आ भी रही है, बहुत कुछ आ रहा है, ठीक है। मैं नौकरी दे विच सीगा, उत्थे भी मैनू डिस्टर्ब किया जाता सी, तुसी ये ना समझो जेकर असी राजनीति दे विच जावांगे बहुत तरीके इन्हां दे कोल तरीके ने, क्यों इन्हां दे विच कोई भेद नहीं है, पार्टी ए होवे, बी होवे, सी होवे, ये सारे कट्ठे ने जी, ये बदलाव नहीं चाहुंदे। इन्हां नू पता है कि जिस दिन बदलाव आ जाएगा, पावर जनता दे हाथ दे विच चली जाएगी, तो जो लूट खसोट दा सारा कुछ इन्हां दा चलदे आ रहा है, सारिआं दा वो पर्दा उठ जाना है, इस करके नहीं चाहुंदे कि बदलाव आएगा, लेकिन बदलाव आएगा और हर बच्चा पॉलिटिक्स करेगा और वो पॉजिटिव सकारात्मक पॉलिटिक्स होगी। तुसीं गल करो, पर कांग्रेस पार्टी दे कई वड्डे लीडर ने जिन्हां ने कहा कि पंजाब दे विच जिहड़ी अफसरशाही है खास करके वो अकाली दल दे कहण ते चल रही है, जिहदे करके पंजाब दा सुधार नहीं हो पा रहा। तुसीं इस प्रश्न दा जवाब आप ही दे लिया जी, जो प्रश्न तुसी कर रहे हो, कांग्रेस लीडर कह रहे, मैं ते तुहाडी, क्योंकि तुसी उन्हें सियासत च कदम रखे। मेरी गल सुनो, मैं भी तो यही कहा ना कि यह फर्क नहीं पता लग रहा है कि सरकार कांग्रेस की है कि अकाली दल की है, तो तुसी भी यही कह रहे हो कि कांग्रेस के लीडर कह रहे हैं, तो कांग्रेस के लीडर जेकर कह रहे हैं तो ठीक है जी, उन्हों की गल मान लो, मैं भी तो यही गल कर रहा, मैं भी यही गल कर रहा, अफसर जे ने कॉन्टैक्ट ने अकाली दल के नहीं, देखे केवल अफसर का नहीं है ना, यह सिस्टम की गल हो रही है, सिस्टम की, सिस्टम की, ठीक है। केवल तुसी ये गल अकाली दल ते अकाली दल जो पार्टी है ना जी, देखो 1920 दे विच होंद दे विच आई सी, जालियांवाला बाग दे विच जो कांड होया सी, उस तो बाद ये पार्टी होंद दे विच आई सी, ठीक है। ते पंजाब दे विच एक रिवोल्यूशन आया सी, पार्टी खराब नहीं है, देख उत्थे जालियांवाला बाग दा कांड होया, ठीक है, एक परिवार ने देखो उसे श्री अकाल तख्त साहिब ते ले जाके उन्होंने सिरोपा दिलवाया जनरल डायर, ठीक है। तुसी देखोगे जनरल डायर नू डिनर करवाया गया, उस दिन एक परिवार ने डिनर करवाया, सारे नू पता है, ठीक है जी।
आज वही परिवार जो है ना, आज वही परिवार गुरु ग्रंथ साहब की बेअदबी करवा रहा है, जो लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं उन्होंने उत्ते गोली चला रहा है। तो सही वक्त आ गया है रिवोल्यूशन का, उदो भी पॉलिटिकल रिवोल्यूशन होया सी, हूँ भी देखो माहौल तैयार कर दिता है, उसे परिवार ने तैयार किया है, उसे परिवार ने तैयार किया है, पॉलिटिकल रिवोल्यूशन आएगा। तुसी देख लेना, हिस्ट्री दोहराई जाती है, हिस्ट्री रिपीट होती है, हिस्ट्री रिपोर्ट रिपीट हो जा रही है। पर सर एक अजकल एक बड़ा वाला मुद्दा कि परिवारों को नौकरियां दी जा रही हैं, उसके विच तुसी की कहना चाहोगे? एक परिवार है उन्होंने DSP की पद की नौकरी दी गई है या दूसरे को भी नौकरी दी जा रही है, लेकर काफ़ी पोलिटिकल बहस भी चल रही है। देखो मैं कोई भी आरोप प्रत्यारोप की गल नहीं करना चाहूँगा, हाँ किसी एक मुद्दे दे उत्ते गल नहीं करना चाहूँगा, हाँ कारण कि हर सिस्टम दे विच तुसी देखोगे ना, हरेक चीज़ खराब है जी, हरेक चीज़ खराब है, सिर्फ एक एक्सप्लॉयटेशन हुंदा है, शोषण हुंदा है। विजय प्रताप 23 साल दे विच मेरा एक्सप्लॉयटेशन नहीं होया है जी, डराया भी गया, धमकाया भी गया, खास करके जो असी कोट कपूरा बहबल कला केस की जाँच शुरू की उदो की नहीं होया, बहुत कुछ होया, लेकिन सारा कुछ असी बर्दाश्त किया, बर्दाश्त किया। जो चलान अदालत दे विच सीगा, ट्रायल शुरू होया, तो एक ऐसे कोर्ट दे विच जिस अदालत ने वो रिपोर्ट वेखी भी नहीं, क्योंकि रिपोर्ट है फरीदकोट की अदालत दे विच, ठीक है, सेशन अदालत दे विच, तो एक ऐसे कोर्ट दे विच मसला ले जाके उत्थों क्वैश करवाया गया जी। तो क्वैश कराउन दे विच देखो सरकारी पक्ष भी शामिल है, जो लोग कुर्सी की दौड़ दे विच ने उन्होंने ही तो एक क्वैश करवाया है, तो सरकारी पक्ष जड़ा है ना जी, ये सरकारी पक्ष मैं बार बार इन्हें कहते रहे हैं कि देखो जी ये जो कुछ भी हो रहा है ये मनुखता के खिलाफ हो रहा है। राजनीति ना प्रेरित जी है जी जांच रिपोर्ट तुहाडे तैयार की गई, बिल्कुल राजनीति ना प्रेरित, किसी ने पढ़ी हो तो देख लो, मैं तो गारंटी दे रहा हाँ कि जिस अदालत ने ऑर्डर किया है ना, उस अदालत ने रिपोर्ट नहीं पढ़ी जी, क्योंकि रिपोर्ट एक कमरा पर जाएगा जी, ठीक है ना जी, वो सेशन अदालत फरीदकोट के विच है, किसी ने पढ़ी है, मेरी गल सुन जी, तुहाडे मीडिया से जो आउंदे ने, ठीक है ना, तुसी पासे ना करने, मेरा मेरी गल पूरी हो लें दो, ठीक है, जो मीडिया दे उते आके एक्सपर्ट कमेंट 2 महीनिया तो कर रहे ने उस रिपोर्ट दे बारे, किसी ने पढ़ी है रिपोर्ट, किसी दे कोल है तो तुसी दसो, किसी दे कोल है, किसी ने देखी है रिपोर्ट? मैं बार बार कह रहा हाँ कि तुसी विधानसभा दे विच बहस कराओ, विधानसभा दे विच बहस कराओ, देखो हो सकता है कि महीना लग जाऊगा जी, 1 महीना का टाइम लगना है बहस दे विच, लेकिन ये पंजाब दी होंद दा सवाल है, पंजाबियों की होंद का सवाल है, यह समुची मनुखता की होंद का सवाल है, तुसी महीना लग जाए महीना लगाओ, कोई हर्ज नहीं है, महीना लगाओ, लेकिन वो उत्ते डिबेट जरूर कराओ, ठीक है, बगैर रिपोर्ट नू वेखे हुए जो मर्जी, देखो हर बंदा आ रहा है ना, अच्छा किसी पार्टी का बंदा है ना तो उन्होंने लाइसेंस मिल जाता है किसी भी टॉपिक पर, लगता है ना कि वो PhD उन्हें की हुई है, उस बंदे ने उस टॉपिक पर PhD की हुई है, तो सारा मतलब गलत सलत बोली जा रहे हैं, जिन्होंने पता ही नहीं है कि रिपोर्ट की है जी, राजनीति तो फिर राजनीतिक व्यक्ति कोई आ गया ना जी, तो ये नहीं हो गया कि रिपोर्ट भी राजनीति हो गई, राजनीतिक व्यक्ति है ना जी, चोरी कर रहा है ना तो वो चोर है, चोर कहना कोई गलत नहीं है ना जी, हम साडा फर्ज है कि चोर नु चोर कहिए, पुरानी कहावत है उल्टा चोर कोतवाल को डांटे, ठीक है कि नहीं, ये जो तुसी कह रहे हो ना कि राजनीति तो प्रेरित है, कि कोई राजनीति कोई राजनीति दे विच मेरी गल पूरी हो लें दो, कोई व्यक्ति राजनीति दे विच आ गया इहदा मतलब नहीं हो गया कि उन्हूं कुकर्म करन दा पाप करन दा क्राइम करन दा अधिकार हो गया, कि कल होके जदों उसका हिसाब देना पऊगा तो तुसी कह दो कि राजनीति दे नाल प्रेरित है जी, ठीक है, तो ये कह रहे हैं उल्टा चोर कोतवाल को नाटे, ठीक है कि नहीं, और ये भी हो गया है कि चोर चोर मौसेरे पाई, ये भी इत्थे आ गया है, हर व्यक्ति हर चोर अपने अपने साथी चोर नूं बचाउन दी कोशिश कर रहे हैं। पर कुंवर विजय प्रताप जिहड़े आणगे सियासत च किहड़ी पार्टी तों आणगे जिहदे नाल कि इस पूरे स्ट्रक्चर नूं ठीक करन दा दावा जिहड़ा तुहाडे वल्लों कीता जा रिहा? देखो सियासत दे विच आउण वास्ते पार्टी दी लोड़ नहीं है, सियासत दे विच आउण वास्ते मतलब किसी नूं गाल कढ़न दी लोड़ नहीं है, आज देखो दिन भर लोग गाल कढ़दे ने एक पार्टी वाले दूसरी पार्टी नूं, ते सामी तुसी देखोगे रिजॉर्टां दे विच बैठ के इकट्ठे सारा कुछ खाना पीना सब कुछ इकट्ठा चलता है,
ਇਹ ਸਾਰੀ ਪੋਲਿਟਿਕਸ ਹੈ, ਇਹ ਰਾਜਨੀਤੀ ਹੈ। ਮੇਰੀ ਰਾਜਨੀਤੀ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰੋਗੇ? ਮਤਲਬ ਦੇਖੋ ਨਾ, ਨਾ ਪੁੱਛੋ ਨਾ ਮੈਨੂੰ, ਵਕਤ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦੇਊਗਾ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਅੱਜ ਵੀ ਰਾਜਨੀਤੀ ਕਰ ਹੀ ਰਿਹਾ ਜੀ, ਰਾਜਨੀਤੀ ਮੈਂ ਕਰਾਂ। ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਤੌਰ ਤੇ ਜੇਕਰ ਜਾਗਰੂਕ ਕਰੋ, ਜਾਗਰੂਕਤਾ ਤੁਸੀਂ ਫੈਲਾਓ। ਮੈਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਜੀ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ। ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੋਂ ਹੀ ਦੇਖੋ, ਅਸੀਂ ਨੌਕਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਇਸ ਮੁਲਕ ਦੇ ਨਾਗਰਿਕ ਹਾਂ ਜੀ। ਸਾਡਾ ਕੀ ਫਰਜ਼ ਬਣਦਾ ਹੈ? ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀ ਨੂੰ ਮਜ਼ਬੂਤ ਕਰੋ। ਸਾਡੇ ਸੰਵਿਧਾਨ ਨਿਰਮਾਤਾਵਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕੀਤਾ? ਸਾਨੂੰ ਡੈਮੋਕ੍ਰੈਟਿਕ ਕੰਟਰੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ 5 ਕਿਲੋ ਆਟੇ ਦੀ ਕਲਪਨਾ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਡਾਕਟਰ ਰਾਜਿੰਦਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਸੀਗੇ, ਸੰਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦੇ ਪ੍ਰੈਸੀਡੈਂਟ ਸੀਗੇ, ਜੋ ਬਾਅਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤ ਦੇ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਬਣ ਗਏ। ਉਹੀ ਸੰਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਆਰਜ਼ੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਬਣ ਗਈ। ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਸੰਵਿਧਾਨ ਨਿਰਮਾਤਾ ਬਾਬਾ ਸਾਹਿਬ ਡਾਕਟਰ ਭੀਮ ਰਾਮ ਅੰਬੇਡਕਰ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਰੂਹ ਵੀ ਨਾ ਕੰਬਦੀ ਹੋਵੇਗੀ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਹੋਣਗੇ ਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਰੂਹ ਵੀ ਕੰਬਦੀ ਹੋਵੇਗੀ ਕਿ ਇਹ 5 ਕਿਲੋ ਆਟਾ ਵਾਲੀ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ। ਲੀਡਰ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਮਾਨ ਬੜੀ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਜਿੱਤ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ। ਭੀਮ ਰਾਮ ਅੰਬੇਦਕਰ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਹਰ ਕੋਈ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰਦਾ, ਹਰ ਪੋਲੀਟੀਸ਼ੀਅਨ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਇੱਜ਼ਤ ਕਰਦਾ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਵੇਖਦਾ ਹਾਂ ਜੋ 5 ਕਿਲੋ ਆਟਾ ਸਮੈਕ ਤੇ ਹੀਰੋਇਨ ਵੀ ਵੰਡ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਦੇਖੋ ਅੱਜ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀਰੋਇਨ ਦੀ, ਨਸ਼ੇ ਦੀ ਸਮੱਸਿਆ ਹੈ, ਕਿਉਂ ਹੈ ਜੀ? ਮੇਰਾ ਰਿਸਰਚ ਹੈ। ਮੈਂ 2006 ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਦੋਂ ਦੇ ਗਵਰਨਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਇੱਕ ਸੈਮੀਨਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਸੀ, ਉਸ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਰਚਾ ਹੋ ਰਹੀ ਸੀ ਨਸ਼ਿਆਂ ਦੇ ਉੱਤੇ। 2006 ਦੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ, ਨਸ਼ਾ ਖਤਮ ਹੋਏਗਾ ਪੰਜਾਬ? ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਪੂਰੀ ਹੋ ਲੈਣ ਦਿਓ, ਕੋਈ ਕਾਲੀ ਨਾ ਕਰੋ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ। ਦੇਖੋ ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ 10 ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਕੰਟੈਕਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹ ਰਹੇ ਹੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਕਤ ਦੇ ਦਿੱਤਾ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਪੂਰੀ ਤਸੱਲੀ ਦੇ ਨਾਲ ਮੇਰੀ ਵੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਸੈਮੀਨਾਰ ਸੀਗਾ, ਮਾਨਯੋਗ ਗਵਰਨਰ ਸਾਹਿਬ ਆਏ ਸੀਗੇ ਉਦੋਂ, 2006 ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਮੈਨੂੰ 4 ਮਿੰਟ ਬੋਲਣ ਵਾਸਤੇ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਸੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਮੈਂ 2 ਮਿੰਟ ਬੋਲਿਆ ਤਾਂ ਗਵਰਨਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਆਪ ਕਿਹਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਬੋਲਣਾ ਚਾਹੋ ਬੋਲ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਾਫ਼ੀ ਚੰਗੀ ਲੱਗੀ। ਉੱਥੇ ਰਿਸਰਚ ਵੀ ਹੋਇਆ ਸੀ ਕਿ ਡਰੱਗਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡਰੱਗਸ ਆਇਆ, ਕਾਫ਼ੀ ਐਕਸਪਰਟਸ ਨੇ ਮਿਲ ਕੇ ਉੱਥੇ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਤਾਂ ਮੈਂ ਵੀ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜਬ ਮਾਝੀ ਨਾਵ ਡੁਬੋਏ ਤੋਂ ਕੌਣ ਬਚਾਇਆ। ਤਾਂ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਸਪੀਚ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ, ਉਹਨੂੰ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕੀਤਾ ਕਿ ਡਰੱਗਸ ਆਉਂਦਾ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ ਜੀ। ਅੱਜ ਮੈਂ ਠੋਕ ਕੇ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਜੀ, 15 ਦਿਨ ਤੱਕ ਜਦੋਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਨਾ ਜੀ, 15 ਦਿਨ ਤੱਕ ਫ੍ਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀਰੋਇਨ, ਸਮੈਕ, OPM ਜੋ ਕੁਛ ਵੀ ਜੋ ਲੈਂਦਾ ਹੈ ਨਾ ਸਾਡੇ ਯੂਥ ਨੂੰ, ਸਮੈਕ ਫ੍ਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਇਹੀ ਲੀਡਰ ਤਾਂ ਮਤਲਬ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਇਹੀ ਲੀਡਰ ਕਰਿੰਦੇ ਰੱਖੇ ਹੋਏ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਫ੍ਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਅਤੇ ਪੂਰੇ 5 ਸਾਲ ਤੱਕ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬੰਦੇ ਹੀ, ਹਰ ਲੀਡਰ ਹੈ ਨਾ ਜੀ ਉਹ ਇਹੀ ਕਰਦਾ ਹੈ ਜੀ। ਐਕਸੈਪਸ਼ਨ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਬਾਰ ਬਾਰ ਇਹੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਐਕਸੈਪਸ਼ਨ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ, ਲੇਕਿਨ 15 ਦਿਨ ਤੱਕ ਨਸ਼ਾ ਫ੍ਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੰਡ ਦਿਓ ਅਤੇ 5 ਸਾਲ ਤੱਕ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਰਿੰਦੇ ਹੀ ਵੇਚਦੇ ਨੇ। ਪਰ ਸਾਰੇ ਲੀਡਰ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਨੇ? ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਨਾ ਕਿ ਐਕਸੈਪਸ਼ਨ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਐਕਸੈਪਸ਼ਨ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਬਾਰ ਬਾਰ ਇਹੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਬਾਬਾ ਸਾਹਿਬ ਅੰਬੇਡਕਰ ਦਾ ਨਾਂ ਲੈਣਾ ਹਰੇਕ ਵਿਅਕਤੀ ਵਾਸਤੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਂ ਨੂੰ ਅਪਵਿੱਤਰ ਕਰਨਾ ਹੈ ਜੀ, ਠੀਕ। ਸਿਆਸਤ ਦੀ ਨੀਂਹ ਕਿਹਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ, ਇਹਦੇ 'ਚ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਸੱਚਾਈ? ਦੇਖੋ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਜੋ ਸਵਾਲ, ਜਿਸ ਸਵਾਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਮੈਂ ਦੇ ਸਕਦਾ ਹਾਂ ਉਸੇ ਸਵਾਲ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਜਵਾਬ ਲਓ, ਠੀਕ ਹੈ। ਹਰ ਚੀਜ਼ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦੂੰਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਮੈਂ ਹਰੇਕ ਵਿਅਕਤੀ, ਹਰੇਕ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵਿਅਕਤੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕੰਟੈਕਟ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਵੀ ਮਿਲਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹਾਂ ਹਰੇਕ ਪਾਰਟੀ ਵਾਲੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਪਾਰਟੀ ਕੋਈ ਖਰਾਬ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਵਿਅਕਤੀ ਵੀ ਖਰਾਬ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜੀ। ਉਹ ਵਿਅਕਤਿਤਵ ਖਰਾਬ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜੋ ਗਲਤ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਹੈ ਨਾ ਜੀ, ਉਹ ਖਰਾਬ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਤੁਹਾਡੀ ਨਜ਼ਰ 'ਚ ਕਿਹੜੀ ਪਾਰਟੀ ਅੱਛੀ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ, ਰੇਟ ਕਰਦੇ ਹੋ ਆਪਣੇ ਤੌਰ 'ਤੇ? ਕੁੰਵਰ ਵਿਜੇ ਪ੍ਰਤਾਪ ਇੱਕ ਆਪਣੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਕੀ ਰੇਟ ਕਰਦੇ, ਕਿਹੜੀ ਪਾਰਟੀ ਚੰਗੀ ਜਿਹ 'ਚ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ? ਦੇਖੋ ਇਹ ਮੈਂ ਅੱਜ ਰੇਟ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹਾਂ ਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਜੀ। ਰੇਟਿੰਗ ਕਰਾਂਗੇ ਅਸੀਂ ਅਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸ ਦੇਵਾਂਗੇ ਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ। ਇਹ ਕੋਈ ਦੇਖੋ ਤੁਸੀਂ ਲੁਕੋ ਕੇ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਰੱਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਨਾ ਜੀ। ਜੇਕਰ ਅੱਜ ਮੈਂ ਦੇਖੋ, ਤੁਸੀਂ ਮੀਟਿੰਗਸ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ, ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਨੌਰਥ ਹਲਕੇ 'ਚ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਲੈਵਲ 'ਤੇ ਮੀਟਿੰਗਸ ਕਰ ਰਹੇ। ਮੈਂ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੀਟਿੰਗਾਂ ਕਰੀ ਜਾ ਰਿਹਾ ਜੀ, ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਪੂਰੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਠੀਕ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਕਿਉਂ? ਆਪਣੇ ਰਿਜਿਗਨੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਮੈਂ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹ ਲਓ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹੋ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਾ ਦਿੰਦਾ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇ ਦਿੰਦਾ ਹਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਦਿਖਾ ਦੇਣਾ। ਮੇਰੇ ਰਿਜਿਗਨੇਸ਼ਨ ਲੈਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਸਮਾਜ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਦਾ ਰਹਾਂਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਜੋ ਕੁਛ ਵੀ ਹਾਸਿਲ ਕੀਤਾ, ਜੋ ਤਜਰਬਾ ਹਾਸਿਲ ਕੀਤਾ, ਜੋ ਮੈਂ ਐਕਸਪਰਟਾਈਜ਼ ਹਾਸਿਲ ਕੀਤਾ, ਉਹ ਮੈਂ LLB ਕੀਤੀ ਪੰਜਾਬ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਤੋਂ। ਮੈਂ ਜੀ ਡਿਸਟਿੰਕਸ਼ਨ ਦੇ ਨਾਲ, ਓਵਰਆਲ ਡਿਸਟਿੰਕਸ਼ਨ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਮਿਲਦਾ ਹੈ ਡਿਸਟਿੰਕਸ਼ਨ, ਅਤੇ ਮੇਰਾ 100% ਅਟੈਂਡੈਂਸ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਚੈੱਕ ਕਰਾ ਸਕੋ, ਐਕਚੁਅਲ ਅਟੈਂਡੈਂਸ, ਉਹ ਪ੍ਰੋਕਸੀ ਅਟੈਂਡੈਂਸ ਨਹੀਂ। ਅਤੇ ਕਾਨੂੰਨ ਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਕੀਤੀ, ਕਿਉਂ ਪੜ੍ਹਾਈ ਕੀਤੀ? ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ, ਜਦੋਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰੋਂ ਮੇਰੀ ਬਦਲੀ ਹੋਈ, ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਕਾਨੂੰਨ ਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਕੀਤੀ, ਸਰਕਾਰ ਤੋਂ ਪਰਮਿਸ਼ਨ ਲੈ ਕੇ ਜੀ, ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਪਰਮਿਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ, ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਾਈ ਕੀਤੀ, ਠੀਕ ਹੈ।
तो वो चीज़ जेकर मैं जनता नूं समझा रहा हाँ कि यह कानून है जी, डेमोक्रेसी का असल स्वरूप यह होना चाहिए है। तुहाडे बाबा साहब भीम राव अंबेडकर जी ने यह चीज़ बनाया सी, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी की यह सोच सी, सारिया ने मिल के बनाया सी जी, काफ़ी डिस्कशन होया सी उत्थे, हर टॉपिक ते डिस्कशन हुंदा सी, ठीक है कि नहीं। तो फेडरल सिस्टम है जा पार्लियामेंट्री सिस्टम है, इसके उत्ते भी बहुत बहस होया सी कि सुनो कि असी इंग्लैंड का सिस्टम रखना चाहते हाँ पार्लियामेंट्री सिस्टम, कि असी प्रेसीडेंशियल सिस्टम रखना चाहते हाँ जिस तरीके का अमेरिका दे विच है। तो हरेक चीज़ पर जो बहस होंगी सी संविधान सभा दे विच, ते बाबा साहब भीम राव अंबेडकर वह जवाब देंदे सी, उहदे उत्ते डिस्कशन हुंदा सी, ते सारे अपने विचार रखते सी, फिर वह पास हुंदा सी। हर एक एक तुसी देखोगे ना आर्टिकल पास होया है, मेरी गल पूरी करो, लेकिन उत्थे ये नहीं पास होया कि 5 किलो आटा जा 1 किलो अफीम जा 10 बोतल शराब दे के तुसी, ठीक है कि नहीं, डेमोक्रेसी नूं खरीद लो। सहमत है पर बहुत वड्डी ऐसी खबर आ रही कि आम आदमी पार्टी तुसी कल शामिल हो जा रहे हो और अरविंद केजरीवाल भी अमृतसर दे विच आ रहे हैं। देखो देखो मैं इस बारे कोई टिप्पणी नहीं कर सकता हाँ, ऐसी कोई गलबात नहीं है, पर केजरीवाल साहब आ रहे मिलने मैनू नहीं पता है जी, मैनू नहीं पता है जी, पर शुरुआत करांगे राजनीति। नहीं देखो मैं शुरुआत ऑलरेडी कर दी है जी, जिस दिन तो नौकरी छड़ी मैं शुरुआत कर दी। शुक्रिया। ठीक है। तो कुंवर विजय प्रताप सर जिन्होंने सीधे तौर पर कहा कि राजनीति च आवेंगे लेकिन किहड़ी पार्टी च आवेंगे इहदा खुलासा नहीं है, तो एक वड्डा मामला है, तो उहदे विच हुण देखना होगा कि कुंवर विजय प्रताप कदों अनाउंस करते हैं, लेकिन उन्होंने सीधे तौर पर कहा था कि डेमोक्रेटिक सिस्टम नूं बदलन वास्ते वो आ रहे हैं, तो उस करके उन्होंने अज एक बीड़ा चुकिया कि हुण राजनीति च आना जरूरी है, लेकिन सीधे तौर पर जो अटकलां लगाईआं जा रही ने कि आम आदमी पार्टी च जा रहे हैं वह हाले उन्होंने इनकार किया और क्या वक्त आने तुम्हें सब कुछ दसा जाएगा। कैमरामैन अक्षय के नाल सुमित खन्ना, जगबानी टीवी, अमृतसर।